जी अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? तबीयत से फर्स्ट क्लास है जी। मैं अख्तर अब्बास थे तुसा यूट्यूब चैनल डेरे पे खानजादा। वीडियो स्टार्ट करने के पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, बेल आइकन दे बटन को ऑल ते क्लिक करे सो ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशन तुम्हारे तक आसानी पहुंच सके। आज दी वीडियो करने स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अख्तर भाई साहब, क्या हाल है? ठीक अल्लाह पाक का शुक्र। क्या शाहिद भाई क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत सेहत फर्स्ट क्लास है। बस यार टाइम वीडियो देते रहे मैंने यार। बहुत मेहरबानी बहुत मेहरबानी। शाहिद भाई कने अज मैं आया खत करावना, थोड़ी बाल दे सेटिंग करावनी ते शाहिद भाई ने आके असां तुम्हारी वीडियो बड़े शौक ला देते से। माशाल्लाह आज असां लाइव मिल पे से। बहुत मेहरबानी साडी वीडियो देखना, बहुत बहुत शुक्रिया। तुसा माशाल्लाह साडी वीडियो बहुत पसंद करना दे देवे माशाल्लाह। काफी डी ठीक है, मेरे को टाइम क्या नहीं मिला। मैं इथों गुजरता पे हम तो मेरे को याद आ गया, मैं चलो यार खत बनवा के मैं वाल दी थोड़ी सेटिंग करवा के क्योंकि काम दे लिहाज नाल नहीं टाइम मिलदा। टाइम सही रोका मिले टाइम करना पड़ेगा। अच्छा तुसा साडी वीडियो शौक लड़े दे सारे वीडियो दे दो सारे। बहुत मेहरबानी, ਤੁਹਾਡਾ प्यार है माशाल्लाह। तुसा साको सपोर्ट करने पे साडी वीडियो दे देवे, लोगों तक शेयर भी करने पे बहुत मेहरबानी शायद भाई। शायद भाई दा इहो काम होंदे किने साडी गर्दन इडे घुमे दे, किने साडी गर्दन इडे घुमे दे, लेकिन साडी मजबूरी है ये जी मर्जी घुमावे। साफ सुथरा वैसे काम बेहतरीन होना चाहिए। सारे व्यूअर्स को पता लगे कि माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किए भाई ने। आओ भाई अख्तर भाई, ठीक ठीक या काम पसंद करो, तसल्ली करो, कमी पेशी हो गई तो सब साथ। जी बिल्कुल जी व्यूअर, मेरे नजरें ता माशाल्लाह मेरे को बड़ा इन्होंने एक ना पप्पू बना देता है। खत शात तुसा मेरी सेटिंग दे दे पे बड़ी प्यारी बना देती है। व्यूअर तुसा दसो कि अगर कोई कमो पेशी रह गई है तो तुसा साकू दसना है। बाकी तुसा शाहिद भाई कने आवना चाहो, चक नंबर 18 दी चुंगी रशीदाबाद इत्थां ते तुसा शाहिद उर्फ गुड्डू मशहूर है भाई दा नाम है ते अपना खत कटिंग करवे सो इंशाल्लाह बाहर रिया तक काम तोरा कर दे सन। बाकी सहूलत फेशियल दी ते नाल धावन दी ए असा सिस्टम हाली भाई ने नहीं किया क्योंकि पहले भाई दा बड़ा हवाम है उन्होंने छोड़ दिता हा। तकरीबन 1 साल बाद ने दोबारा ने दुकान इत्थां बनाई है। दुकान दे उत्तली छतली साइड ते करने पे इंशाल्लाह धावन दा टोटल तो सहूलत मिलसी। बाकी खत करावने, शेव करावने, कोई किस्म दी कटिंग करावने, शादी दी तैयारी मुकम्मल धूला दी होंदी है मुकम्मल तक बाहर रियात करदे सन शायद भाई इंशाल्लाह तो नाल भरपूर तावन करे सन बाहर रियात काम बिल्कुल बार हमसे। जी बहुत मेहरबानी। बाकी भी तुसा साकू दसे सो कि खत ठीक कितने या वाल दी सेटिंग तक सही नहीं नजरी तो साकू लाजमी तुसा कमेंट दसे सो। ठीक है शायद भाई, बहुत मेहरबानी शुक्रिया शायद भाई। अगर मेरी वीडियो तक पसंद आई है मेरी वीडियो को लाइक करे सो, शेयर करे सो, नाल कमेंट्स करे सो कि मेरी वीडियो तक कैसी लगी है। जी आज दा वीडियो दा करने आया था एंड, अगली वीडियो दे नाल मिलसूं, तब तक इजाजत दे सो, अल्लाह हाफिज।